हाय फ्रेंड्स, आज विनीता एक्यूप्रेशर में फिर से आपका स्वागत है। आज मैं नाक से संबंधित रोगों के बारे में बताने जा रही हूँ। आप ध्यान से देखिए। जैसे नाक से पानी आना, नाक छींके आना, नाक में मांस का बढ़ जाना। यहाँ पे कभी कभी देखिए ब्लॉक टाइप से लगेगा तो नाक में मांस भरा रहता है, जिसे मांसांकुर बोलते हैं, हड्डी निकलना भी बोलते हैं। तो इसके बारे में आज इस टॉपिक में मैं आपको बताने जा रही हूँ। फिर से वही मैग्नेटिक टेप लेंगे इस टाइप से, और वहाँ पे एक स्टार मैग्नेट लेंगे। इस टाइप से एक स्टार मैग्नेट है, यहाँ पे ऐसे मैग्नेटिक टेप लेके वहाँ पे एक स्टार मैग्नेट ऐसे डालेंगे, देखिए। और हमने पहले ही थंब को अपने हेड का पूरा पॉइंट माना था, तो इसलिए हमने पहले बताया था टॉप पे सर दर्द का इलाज, उससे नीचे थोड़ा सा वहाँ से नाक से संबंधित रोगों का ट्रीटमेंट होता है। तो इसलिए देखिए इस टाइप से हमने मैग्नेट में, ये देखिए ऐसे स्टार मैग्नेट है। ये ब्लैक कलर का पॉइंट, ब्लैक कलर जो है ऊपर आना चाहिए और जो नुकीला है वो नीचे आना। तो उसे प्रेशर देंगे तो आपको छींके आना जो है, रात में लगा के सो जाइए तो ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो ये स्टार मैग्नेट से ट्रीटमेंट आज हमने बताया। और उसके बाद जैसे हमने जहाँ पे स्टार मैग्नेट लगाया है वहाँ पे कलर थेरेपी भी कलर से भी आप अपने नोज़ के ब्लॉकेज को खोल सकते हैं, छींके आना भी कम कर सकते हैं। तो जहाँ पे हमने स्टार मैग्नेट लगाया था वहाँ पे देखिए हमने रेड कलर एक स्केच लेके उससे यहाँ पे रेड कलर इस टाइप से लगाएंगे, और ये रात में लगा के सोइए तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो रेड कलर हमने यहाँ पे डाला, जिससे ये क्या है, इसे छींके आना, नाक से पानी आना तो बंद हो ही जाता है। और तीसरा, आपको कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे नाक के दोनों साइड में ये क्या है, LI20, ये प्रेशर पॉइंट है। तो आप LI20 को यहाँ पे प्रेशर दे सकते हैं इस टाइप से। जब तक आपको आराम ना मिले नाक के दोनों साइड में, आप छींके जब ज़्यादा आ रही है, कहीं भी आ रही है, तो आप इसको प्रेशर पॉइंट है, इसको आप प्रेशर देते रहिए। और आँख के दोनों साइड जो पॉइंट है वहाँ पे भी आप प्रेशर दे सकते हैं इस टाइप से। और थर्ड आई बोलते हैं, जहाँ पे लेडीज़ बिंदी लगाती हैं, तो थर्ड आई में भी आप ऐसे इस टाइप से यहाँ पे मसाज दे सकते हैं। इस टाइप से जब तक आपको रिलीफ ना मिले तब तक आप मसाज करते रहिए इसको। देखिए इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। और नाक से जो भी जुड़ी समस्याएं हैं आप इसको आजमा करके ज़रूर देखिएगा, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और अगले टॉपिक में मैं आपको और भी नाक के बारे में बताऊंगी। आज के लिए बस इतना ही है। धन्यवाद सबको।